हाय फ्रेंड्स, नमस्कार। स्मार्ट बिजनेस गुरु में आपका स्वागत है। फ्रेंड, जैसा कि आप जानते हैं, मैं डेली एक बिजनेस से जुड़ा हुआ एक वीडियो लाती हूं। तो आज मैं पोल्ट्री फार्मिंग के बारे में। मुर्गी पालन एक ऐसा बिजनेस है जिसको कम पूंजी में, कम समय में, कम मेहनत में और कम स्पेस में स्टार्ट किया जा सकता है। अगर आप भी मुर्गी पालन व्यवसाय को स्टार्ट करने की सोच रहे हैं तो हम कुछ टिप्स बताएंगे आपको, जिसे आपको ध्यान से सुनना है। आज इंडिया में एक अनुमान के मुताबिक लगभग 50 लाख लोग मुर्गी पालन रोजगार से जुड़े हुए हैं। पोल्ट्री बिजनेस को स्टार्ट करने के लिए कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बल्कि थोड़े लगन और कड़ी मेहनत से अच्छा खासा बिजनेस स्टार्ट किया जा सकता है। एक रिसर्च के मुताबिक पोल्ट्री बिजनेस लगभग 14% ग्रोथ रेट के साथ बढ़ रहा है। इसमें असीम संभावनाएं हैं। तो आइए जानते हैं मुर्गी पालन कैसे करें और किन किन बातों का ख्याल रखें। मुर्गी पालन करने से पहले आपको यह ध्यान देना होगा कि कितना स्पेस जरूरत पड़ने वाली है। एक अनुमान के मुताबिक लगभग 1 से 1.5 वर्ग फुट एक मुर्गी के लिए काफी है। उसी तरह अगर आप 100 मुर्गी पाल रहे हैं तो आपको 100 से 150 स्क्वायर फीट की जगह चाहिए। जगह हवादार होना चाहिए, आसपास में साफ सुथरी होनी चाहिए। अगर अगल बगल में पेड़ होता है तो और ही ज्यादा अच्छा है। आपको यह ध्यान रखना होगा कि जहां आप पोल्ट्री फार्मिंग बना रहे हैं वहां पे आपका पोल्ट्री फार्म रोड से नजदीक हो, ताकि आपको दाना या चूजा ये सब लाने में आपको कठिनाई न हो। पीने के लिए आपको बोरवेल या कुएं का इस्तेमाल करना है ताकि आपको शुद्ध पानी मिले। जिस स्थान पे आप मुर्गियों या अथवा चूजे को रखते हैं उस स्थान में सूखा होना चाहिए। वैसे तो आपको मुर्गी पालक से जुड़े लोग 1 स्क्वायर फीट हर मुर्गी की स्पेस की सलाह देंगे, पर ध्यान आपको रखना होगा कि अगर आपके पास कम स्पेस है तो ज्यादा चूजे को न रखें। आप जरूरत से ज्यादा चूजे रखेंगे तो फिर वो मरने लगेंगे। इसलिए एक मुर्गी पे हमेशा 1 से 1.5 स्क्वायर फीट मुर्गी को जगह देना है। उस हिसाब से आपको पोल्ट्री फार्मिंग स्टार्ट करनी है। आपके फार्म में अंधेरा नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर अंधेरा होगा तो मुर्गी दाना नहीं खा पाएंगी। दाना नहीं खाएंगी तो उनका ग्रोथ नहीं होगा। इसलिए आपको लाइट का प्रॉपर इस्तेमाल करना है, नहीं तो मुर्गियां दाना नहीं खा पाएंगे अंधेरे की वजह से। इसलिए आप लाइट का प्रॉपर इस्तेमाल करें। उसके बाद उसे मुर्गियों को फ्रेश हवा मिले, इसलिए आपको जगह जगह पे खिड़कियां बनानी है, वेंटिलेशन वगैरह बनाना है, ताकि उनको शुद्ध हवा मिले, अच्छी हवा मिले। और आपको यह ध्यान रखना है कि जिस फार्म में चूजे को रखे हैं उसमें कम से कम 35 डिग्री उसका तापमान रहना चाहिए। और आप चूजे को बार बार हाथ से न छुए, नहीं तो वो डर जाते हैं। इसके वजह से वो दाना नहीं खा पाएंगी और उनका विकास रुक जाएगा। आपको ध्यान रखना है कि जिस बर्तन में आप मुर्गियां खा रही हैं वो बर्तन साफ हो। उसे 1 सप्ताह के अंतराल में उसे अच्छी तरह से धोना है और उसे खाने में कैल्शियम और प्रोटीन अवश्य ही देना है, ताकि उनका ग्रोथ जल्दी से जल्दी हो। तो दोस्तों, आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।